एक मिनट निकाल के हमारे इस बातों का ध्यान से जरूर सुनिएगा। 1.5 GB 2 GB डाटा तो आप लोग हर दिन खत्म कर देते हैं अपने फ़ोन में फालतू की चीज़ें देख करके। और मैं सीतामढ़ी बिहार से अपनी साइकिल से पिछले 6 महीने से भारत के 12 ज्योतिर्लिंग 4 धाम की यात्रा कर रहा हूँ। और इस वक्त श्रीशैलम के फॉरेस्ट वाले टाइगर रिजर्व ये पूरा 50 किलोमीटर का जंगल है। और इस जंगल को अपने साइकिल से पूरे भाई उतर के चढ़ा रहे हैं और जा रहे हैं अपने 10वें ज्योतिर्लिंग श्रीशैलम मल्लिकार्जुन बाबा का दर्शन करने के लिए। आप ये देखिए किस प्रकार का ये जंगल है, चारों साइड से घना सा जंगल और पूरा चढ़ाई वाली रास्ते हैं। और अपने इस साइकिल से मैं पिछले 6 महीने से यात्रा कर रहा हूँ। कहीं पानी की दिक्कत तो कहीं खाने की दिक्कत, कहीं बरसात तो कहीं धूप। इस जंगल में ना तो कहीं आपको खाने की कुछ मिलेगी और ना ही कुछ पीने को। अपने पास जो पानी था वो भी ख़त्म हो गया है, बस थोड़ा सा पानी बचा है और इसी पानी से